रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट की सेल्स के अनुसार उसकी कंस्ट्रक्शन प्रोग्रेस पे होता है और वही प्रोजेक्ट कामयाब होता है जिसकी कंस्ट्रक्शन तेजी से चल रही हो। और यही वो राज है कस्बे मेमार की कामयाबी का, क्योंकि इसका काम बहुत तेजी से चल रहा है। अगर QM की कंस्ट्रक्शन अपडेट की बात करें तो फेज़ 1 और फेज़ 2 में 11th लेवल स्लैब की कंक्रीट कर चुके हैं और करंटली फेज़ 3 और फेज़ 4 पे काम चल रहा है, जिसमें हम ग्राउंड फ्लोर स्लैब की कंक्रीट कर चुके हैं और मेज़ानाइन फ्लोर फेज़ 3 के स्लैब की शटरिंग चल रही है। इंशाल्लाह कमिंग वीक में हम इसकी भी स्टील बाइंडिंग करके कंक्रीट मुकम्मल कर देंगे। ये थी कस्बे मेमार की कंस्ट्रक्शन अपडेट। मज़ीद अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे पेज को लाइक करें, फॉलो करें। थैंक यू।